इस वीडियो में हम सबसे पहले हर तस्वीर में बनी हुई चीज के नाम की शुरू की आवाज को पहचानने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हम ये अंदाजा लगाएंगे कि वो आवाज किस लेटर से निकलती है। उसके बाद हम तस्वीर को उस लेटर के साथ मिला देंगे। शुरू करते हैं। ये क्या है? इस तस्वीर में बना है एक पीकॉक यानी मोर। पीकॉक के शुरू में कौन सी आवाज आ रही है? प की आवाज। प, पीकॉक। अब आप बताइए प की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर पी से। तो अब हमने लेटर पी को तलाश करना है। ये क्या है? ये है लेटर क्यू, कैपिटल स्मॉल। और ये क्या है? लेटर पी, कैपिटल स्मॉल। अब हम पीकॉक की तस्वीर को लेटर पी के साथ मिलाएंगे। पी, प, पीकॉक यानी मोर। अगली तस्वीर में क्या बना है? ये है क्विल्ट यानी रजाई। क्विल्ट के शुरू में क्या आवाज है? खू की आवाज। खू की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर क्यू से। अब हमने लेटर क्यू को तलाश करना है। ये क्या है? ये है लेटर क्यू। तो अब हम क्विल्ट की तस्वीर को लेटर क्यू से मिलाएंगे। क्यू, खू, क्विल्ट यानी रजाई। ये क्या है? ये है एक रोज यानी गुलाब का फूल। रोज के शुरू में क्या आवाज है? र की आवाज। र की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर आर से। लेटर आर को तलाश करते हैं। ये क्या है? लेटर क्यू। ये लेटर पी और ये है लेटर आर, कैपिटल स्मॉल। अब हम रोज की तस्वीर को लेटर आर से मिलाएंगे। आर, र, रोज यानी गुलाब का फूल। मजीद कोशिश करते हैं। ये क्या है? ये है एक पेंसिल। पेंसिल के शुरू में क्या आवाज है? प की आवाज। प की साउंड या आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर पी से। तो अब हम लेटर पी को तलाश करेंगे। ये क्या है? लेटर क्यू, कैपिटल स्मॉल। और ये है लेटर पी, कैपिटल स्मॉल। अब हम पेंसिल की तस्वीर को लेटर पी के साथ मिलाएंगे। पी, प, पेंसिल। ये क्या है? ये है क्विल यानी पर। क्विल के शुरू में क्या आवाज है? खू की आवाज। खू। और ये आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर क्यू से। और ये क्या है? ये है लेटर क्यू। तो अब हम क्विल की तस्वीर को लेटर क्यू से मिलाएंगे। क्यू, खू, क्विल। अगली तस्वीर में क्या है? ये है रेन। इसमें नजर आ रही है रेन यानी बारिश। रेन के शुरू में क्या आवाज है? र की आवाज। र की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर आर से। तो अब हम लेटर आर को तलाश करेंगे। ये क्या है? लेटर क्यू और ये लेटर पी। अब ये बताइए, ये है लेटर आर, कैपिटल स्मॉल। अब हम रेन की तस्वीर को लेटर आर से मिलाएंगे। आर, र, रेन यानी बारिश। तो ये थी लेटर्स पी, क्यू और आर की साउंड्स को पहचानने की मश्क। अब आप इस वीडियो को बार बार रिप्ले करके इसके साथ अपनी मश्क जारी रखिएगा। इस तरह आप बहुत जल्द इन लेटर्स की साउंड्स की पहचान सीख लेंगे।